हेलो माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि अब मौसम फिर चेंज हो रहा है और कोविड का भी प्रकोप आ चुका है, तो हम कैसे सर्दी जुकाम से बच सकते हैं। और इस सीज़न में बहुत ज़्यादा ही सर्दी जुकाम खांसी देखने को मिल रहा है। तो आइए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि कैसे हम इससे अपना बचाव कर सकते हैं। हम जो है सबसे पहले इसके लिए लेंगे अदरक, काली मिर्च, लौंग, देसी घी, गुड़ और दालचीनी का पाउडर या फिर आप खड़ा दालचीनी ले लेंगे। अब हम अदरक को बारीक ग्रेट कर लेंगे, इसे बारीक घिस लेंगे। इसके बाद हम काली मिर्च और लौंग को खलबट्टे में डालकर इसे अच्छे से कूट लेंगे ताकि ये हल्का दरदरा पाउडर फॉर्म में हो जाए। जो लोग भी मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें। सबसे पहले हम गैस को ऑन करके इस पे एक पैन रखेंगे और उसे हम लो फ्लेम पे कर। इसके बाद इसमें देसी घी डालेंगे। जब वो थोड़ा सा मेल्ट हो जाए तो इसमें हम सबसे पहले अदरक जो घिसा हुआ था वो डाल देंगे, जो है काली मिर्च और लौंग का पाउडर उसमें मिक्स कर देंगे। फिर धीमी आंच पे इसको हल्का हल्का करके हम जो है भूनेंगे। साथ ही इसमें गुड़ मिला लेंगे और बाकी की जो इंग्रेडिएंट्स हमारे बच गए हैं वो भी हम जो है इसको ऐड करेंगे। धीमी आंच पे इसको पकाते हुए दालचीनी पाउडर भी ऐड कर लेंगे और इसको हम धीमी आंच पे धीरे धीरे करके पकाएंगे। इसको चलाते रहेंगे ताकि ये इक्वल सब जगह से पक जाए। और हम फ्लेम को धीमा कर देंगे। अब ये पक चुका है, हम बंद कर देंगे इसको। अभी ये देखिए फटाफट आपका तैयार हो चुका अदरक का जो है बेहतरीन घरेलू नुस्खा, जो आप सर्दी जुकाम खांसी से निजात पाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आई होप आप लोग को आज की वीडियो पसंद आई होगी, मेरा घरेलू नुस्खा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। थैंक यू।